कैसे आप सभी लोग, वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। भाई अभी बजे 9, मैं लेट जगा था इसलिए लेट ब्लॉग कर रहा हूँ। भाई अभी मैंने चाय पी लिया, नहा रहा हूँ। अभी जा रहा हूँ काम से, आपसे बाद में मिलूंगा। ओके भाई, जब तक ये बाय बाय। काम से गया था, अभी मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ गाइस, देखना बहुत अच्छी लगेगी आपको। ये मेरी साइकिल है गाइस, देखो। और ये मेरा पिल्ला है कलुआ, ये बीमार हो चुका है गाइस। इसको दिखा के लाया था, 3 दिन जैसे लगे हैं इसके। और एक और चीज़ दिखाऊंगा आपको कमेंट करके बताना कैसी लगी। दिखाता हूँ देखो। देखो गाइस, ये है हमारे पिल्ले, देखो। देख लिया गाइस कैसे हैं, देखो। देखो ये मेरी कुतिया है गाइस, देखा गाइस कैसी लगी आपको। देखो गाइस, चलो चलते हैं बाहर। कैसे लगे कमेंट करके बताना। और गाइस आपको एक और चीज़ दिखाता हूँ, चलो देखते हैं। चीज़ दिखाऊँ, चलो दिखाता हूँ। ये देखो, ये मेरी पैशन प्रो है। ये देखो लिख रहा है कृष्णा। गाइस ये ख़राब हो गया, इसका एक्सीडेंट हो गया था गाइस। देखो ये पता नहीं क्या होगा, मैं आपको दिखाता हूँ नीचे से। अभी ये है नहीं, ये गाइस ये इसका फट गया है गाइस। इसमें पेट्रोल डालो तो लीक होता है, इसलिए इसको चलाता नहीं हूँ मैं। अब इसको सही करवाऊँगा कम से कम 1 महीने बाद। ओके गाइस, कैसी लगी कमेंट करके बताना गाइस। देखो मैं खेतों में चल रहा हूँ, ये हमारे खेत हैं गाइस। देखो कैसे लगे कमेंट करके बताना। उरी मैया, चल रहे हैं गाइस हम। ये देखो हमारे मोनू भैया हैं, खेतों में पानी लगा रहे हैं आलू में। देखो पापा